हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी दोस्तों। आज एक बार फिर आप सभी का हमारे चैनल पे स्वागत है। दोस्तों आज का जो वीडियो है ये AC DC रिचार्जेबल LED से संबंधित वीडियो है। ये जो आपके सामने जो बल्ब दिख रहा है ये AC DC बल्ब है। AC DC बल्ब की एक खासियत होती है फ्रेंड्स, ये लाइट जाने के बाद भी उजाला देता है। तो ये जो AC DC बल्ब है ये ख़राब हो गया है, ये रिपेयरिंग के लिए आया हुआ है। तो मैंने सोचा एक वीडियो बनाकर हम आप लोगों तक पहुंचाएं कि इसमें क्या प्रॉब्लम है। फ्रेंड्स इसको हम चेक करते हैं इसमें प्रॉब्लम क्या है। इसको होल्डर में लगाकर हम ऑन करके स्विच ऑन करके और देखते हैं इसमें क्या प्रॉब्लम है। फ्रेंड्स इस AC DC बल्ब को हमने होल्डर में लगा दिया है। स्विच ऑन करके देखते हैं कि ये उजाला देता है या नहीं। तो स्विच ऑन करते हैं। तो फ्रेंड्स ये बल्ब आप कहोगे बिल्कुल अच्छा है, ये जल रहा है, लेकिन इसमें एक प्रॉब्लम और है। AC DC बल्ब की एक खासियत और होती है फ्रेंड्स, लाइट जाने के बाद अगर इसको हम पीछे से टच करेंगे तो भी ये जलेगा। तो हम पीछे से टच करके देख रहे हैं कि ये जलता है कि नहीं। आप बन रही हमारे वीडियो पर देखते रहिए। तो फ्रेंड्स ये जो LED बल्ब है ये लाइट पे तो जल रहा है, लेकिन देखिए हम पीछे से टच कर रहे हैं इसको तो ये बिल्कुल नहीं जल रहा है। ये इसको पीछे से हम टच कर रहे हैं तो बिल्कुल नहीं जल रहा है। यानी कि ये बैटरी पे नहीं जल रहा है। इसमें बैटरी लगी होती है जो लाइट जाने के बाद से बैटरी पे जल जाता है, यानी कि ये अर्थिंग देने पे भी नहीं जल रहा है। तो फ्रेंड्स 90% तो इसका प्रॉब्लम यही है कि लगता है कि बैटरी ख़राब होगी। अगर हम बैटरी चेंज करेंगे तो फिर ये LED बल्ब सही हो जाएगा। तो हम बैटरी चेंज करके देखते हैं। देखिए कैसे इसका बैटरी चेंज करेंगे। सबसे पहले हम डिफ्यूज़र को ऐसे हाथ से थोड़ा सा बल लगाएंगे तो ये बाहर निकल जाएगा। बहुत LED बल्ब चिपकाया होता है ऊपर से तो उसको भी निकालना पड़ता है। फिर नॉइज़ प्लायर की सहायता से हम इस टिक्की को बाहर निकालेंगे। देखिए ये टिक्की बाहर निकल गई। फ्रेंड्स ये जो लगी ना बैटरी, यही बैटरी है। ये बैटरी ख़राब हो गई है, इसलिए ये लाइट जाने के बाद नहीं जल रहा है। तो हम क्या करेंगे, बैटरी को चेंज करेंगे। यहाँ से हम बैटरी को निकाल देंगे। देखिए, और हमारे पास दूसरी नई बैटरी है। ये जो नई बैटरी है इसको हम बैटरी को इसमें लगा देंगे। देखिए फ्रेंड्स बैटरी लगाते ही ये उजाला देने लगा। इसमें इसको थोड़ा सा टाइट कर देते हैं। तो फ्रेंड्स बैटरी को लगाने के बाद एक डबल टेप आती है, हम ड्राइवर पे ऐसे लगा देंगे और हम बैटरी को पीछे से इसको ऐसे चिपका देते हैं। इससे ये सुविधा होती है कि अगर ड्राइवर हीट होगा या बैटरी हीट होगी तो आपस में शॉर्ट नहीं करेगा। और हम इसको बैठा देंगे, ऊपर से टिक्की लगा देंगे ऐसे। फ्रेंड्स डिफ्यूज़र लगा देंगे। हमने डिफ्यूज़र लगा दिया। अब फ्रेंड्स हम पीछे से टच करके देखते हैं कि ये LED बल्ब ग्लो करता है कि नहीं। अगर पीछे से हम इसे टच करेंगे, देखिए फ्रेंड्स ये बिल्कुल LED बल्ब उजाला दे रहा है, यानी कि बैटरी में प्रॉब्लम थी। हमने नया बैटरी लगा दिया। पीछे से टच कर रहे हैं, ये देखिए बिना लाइट का भी जल रहा है। और लाइट भी तो जलेगा ही, बिना लाइट का भी अब जल रहा है। काफ़ी अच्छी इसकी बैकअप हो जाएगी, 2-3 घंटे की इसकी बैकअप भी हो जाएगी। बैटरी को हमने चेंज कर दिया। तो फ्रेंड्स आज की वीडियो में आप लोगों ने देखा कि बैटरी को कैसे चेंज करते हैं। तो फ्रेंड्स हम आपसे एक बात और बता दें कि ये LED बल्ब 6 महीने की गारंटी में दिया गया था सप्लायर द्वारा। 7/11/2018 को दिया गया था और ये 3-3.5 महीने के अंदर में ये ख़राब हो गया है। तो हमारे पास रिपेयरिंग के लिए आया था, हमने इसका बैटरी चेंज कर दिया, फिर से ये LED बल्ब ठीक हो गया। तो फ्रेंड्स हमें उम्मीद है कि ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। और आप इतना तो जान ही गए होंगे कि अगर LED बल्ब में, अगर AC DC रिचार्जेबल बल्ब में अगर बैटरी ख़राब हो जाती है तो उसको कैसे चेंज करेंगे। बैटरी मुश्किल से 30-40 रुपये मिल जाती है, 2-3 घंटे का बैकअप मिल जाता है। तो फ्रेंड्स आप हमारी वीडियो को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।